1834 में जैकब परकिंस ने पहला व्यावसायिक रूप से सफल रेफ्रिजरेटर सिस्टम विकसित किया, जो बाद में आधुनिक फ्रिज का आधार बना। इससे पहले लोग भोजन को ठंडा रखने के लिए बर्फ के बक्सों का उपयोग करते थे। फ्रिज ने खाने पीने की चीजों को लंबे समय तक सुरक्षित और ताजगी बनाए रखने में मदद की। ऐसी जानकारी के लिए सब्सक्राइब करें आर्टिफिशियल यूनिवर्स को।